बेटा हम लोग पक्षियों की और जानवरों की आवाज निकालेंगे और पहचानने का प्रयास करेंगे। ठीक है, बोलो सही है, करेंगे ना? चलो, अब कौवा कैसे करता बताओ? अच्छा, अब एक आवाज हम बोल रहे हैं, उसको पहचानने का प्रयास करना। किसकी आवाज है ये? अच्छा, आप बताओ। अब हम ऐसे कर रहे हैं, कुछ बता रहे हैं। किसकी? बिल्ली कैसे करती है? ठीक है, बोलो। कुत्ता कैसे करता है? कुत्ता। अच्छा, मोर कैसे करता है? मोर। अच्छा, कोयल पता कैसे करती है? कैसे करती है? करती नहीं करती बताओ?